हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल वीडियोस में। तो आज आप देख सकते हैं मेरे पास एक इन्फिनिक्स का सेट है, ठीक है। ये हॉट 10 प्ले है, इसका मॉडल नंबर इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले है। इसमें प्रॉब्लम क्या है कि चलो मैं दिखाता हूँ एक बार। सबसे पहले देख सकते हैं इसका मैं एक बार रिंगटोन बजा रहा हूँ। इसका स्पीकर चल रहा है बट क्लियर साउंड नहीं दे रहा, ठीक है। कटा कटा फटा फटा इस तरह से साउंड दे रहा है। स्पीकर चल रहा है बट क्लियर नहीं सुन सकते आप एक बार। क्लियरली साफ नहीं आ रहा, तो ठीक है। आप इसका स्पीकर भी चेंज करके देख लिया, या अगर पावर आईसी के पास भी काम कर देख लिया, कनेक्शन भी देख लिए, सब जगह बराबर है, फिर भी अगर साउंड क्लियर नहीं दे रहा है, तो आज मैं एक ट्रिक बताने वाला हूँ 100% इस मॉडल का, पार्टिकुलर इस मॉडल का। ऐसे तो लगभग अब किस मॉडल का क्या होता है, मैं इस मॉडल का सोल्यूशन बताने वाला हूँ हॉट 10 प्ले का। इसका गारंटी आपको सॉल्व होने वाला है, ठीक है। इसका अजीबोगरीब बीमारी है यार, आप बताओ इसका सॉल्व जहाँ से है आपको बिलीव नहीं होगा कि आप इसका सोल्यूशन यहाँ से हो सकता है, ठीक है। अब देख सकते हैं इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले में ऊपर में इसका स्पीकर रिंगर है, यहाँ पे है। इसका नीचे में कोई रिंगर का कोई सीन नहीं है, ना कोई स्पीकर है, कोई कनेक्शन, कोई मतलब ही नहीं है इसका इधर से, ठीक है। नीचे का कनेक्शन से कोई मतलब ही नहीं है इसका, जो भी है ऊपर कनेक्शन से है, ठीक है। तो फिर भी अब अगर स्पीकर काम नहीं करेगा तो कोई भी मैकेनिक भाई हो, कोई भी टेक्नीशियन भाई हो, सबसे पहले ऊपर में ही इसका काम करेगा, बट ऐसा नहीं है। यहाँ से इसका प्रॉब्लम ये नहीं आता है इस तरह का, ठीक है। कहाँ से आता है चलो मैं दिखाता हूँ एक बार। सबसे पहले इसको यहाँ से खोलते हैं, इसका सीसी बोर्ड, ठीक है भाई। मैं पूरा एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आप देख लो। अगर हॉट 10 प्ले में इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है आपका, तो 100% सॉल्व होने वाला है। अभी कैसे होने वाला है चलो मैं इसको बाहर निकाल दिया, मोबाइल को साइड कर लेता हूँ। अब एक चीज़ का नोटिस करना है यहाँ पे, ठीक है। ये रहा सीसी बोर्ड, जबकि इधर स्पीकर का कनेक्शन से कोई लेना देना नहीं, कोई मतलब नहीं है। हर कोई टेक्नीशियन भाई सोचता है, मैं भी सोचता था, ठीक है। बट मैं जब इसको स्कीमेटिक में देखा, जब मैं इसका ट्रेसिंग किया, तो पता चला कि इसका प्रॉब्लम कहाँ से है, ठीक है। इसका स्पीकर का प्लस का पॉजिटिव जो है, इसका नीचे का ये सीसी बोर्ड है यहाँ पे, तो कैसे दिखाऊँ यार। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पर एक रजिस्टेंस लगा हुआ था, ठीक है। ये दोनों पॉइंट दिख रहा होगा, इस तरह का एक रजिस्टेंस यहाँ पे लगा हुआ है। चलो मैं फोकस करता हूँ, ठीक है। एक रजिस्टेंस यहाँ पे लगा हुआ है यहाँ से पे, और एक यहाँ पर भी लगा हुआ था, ठीक है। यहाँ तो ये निकला हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे निकला हुआ, ठीक है। ये दोनों पॉइंट पे निकला हुआ है, इसी के कारण इस तरह का स्पीकर का साउंड आ रहा है। तो चलो सबसे पहले मैं इसको जंपर कर लेता हूँ, इसको शॉर्ट कर लेता हूँ, क्योंकि रजिस्टेंस को मैं कहाँ से लगाऊंगा नहीं लगाऊंगा वो बात की बात है। इसको एक बार मैं डायरेक्ट करके जंपर करके देख लेता हूँ कि साउंड क्लियर हो रहा है कि नहीं। ये दोनों पॉइंट पे एक जंपर लगा करके मैं फिर मिलता हूँ, रुकिए, ठीक है। आप देख सकते हैं मैंने इसका जंपर कर लिया, ये दोनों पॉइंट को मैंने एक जगह शॉर्ट कर दिया। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये दोनों को मैं एक जगह एक जंपर कर दिया, ठीक है। जंपर करने के बाद अब इसको लगा करके देखते हैं कि स्पीकर सही हो रहा है कि नहीं, मेरा बज रहा है कि नहीं। तो चलो मैं इसको लगा लेता हूँ, बस इसको फिर लगा के रखना होगा, ठीक है। इसको लगा दिया मैं। लगाने के बाद अब इसका एक बार MP3 या ऑडियो को मैं प्ले करके देखता हूँ, ठीक है। चलो मैं इसका पासवर्ड अनलॉक कर लेता हूँ। देख सकते हैं अभी बिल्कुल क्लियर साउंड है। ठीक है, तो वही बात है भाई। अब देखो किसी का माइंड में तो यहाँ का कनेक्शन तो आएगा नहीं, क्योंकि स्पीकर का सीन इसका ऊपर में है, बट प्रॉब्लम इसका यहाँ से था। तो बस वही है, इस वीडियो में एक छोटी सी जानकारी मैं दिया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।